दोस्तों, क्या आपको पता है कि हवा, पानी और धूप के कारण लोहे में जंग लग ही जाती है? अगर हाँ तो कमेंट बॉक्स में रिप्लाई करें। लेकिन दोस्तों, क्या आपको पता है कि हवा, पानी और धूप के कारण रेलवे की पटरियों में जंग क्यों नहीं लगती? अगर नहीं तो आइए जान लेते हैं। दोस्तों, रेल की पटरियां सिर्फ लोहे की नहीं बनती हैं, उनमें खास प्रकार के स्टील को मिलाया जाता है। दोस्तों, जो स्टील का इस्तेमाल होता है उसमें 12% मैग्नीज और 0.8% कार्बन होता है। दोस्तों, इसी कारण से धूप, पानी और हवा में रहने पर रेल की पटरियों में आयरन ऑक्साइड नहीं बनता और रेल की पटरियों में जंग नहीं लगती। अगर इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और ऐसी ही इन्फॉर्मेशन के लिए हमारे MS के इन्फॉर्मेशन चैनल को सब्सक्राइब करें। जय हिंद।